देखिए, सोते समय कुंभ राशि के जातकों के दिमाग में कुछ न कुछ क्या कर रहे हो? चलता रहता है। हमारे पास ऐसे ऐसे हमेशा इनके दिमाग में ऐसे ऐसे क्या कर रहे हो? ऐसे ऐसे कर रहा हूँ। उसके बाद क्या होगा? बड़ी ताजुब की अब बात रोटी ये बनेगा। है, ये लोग अगर कैसे पहले बनेगा से रोटी? प्लान न किए हों और कोई काम अचानक इनके बनाओ। सामने आ जाए तो ये उस काम को करने लगते रोटी हैं बनाओ। और प्लानिंग भी रोटी करते बनाओ। रहते हैं, काम भी करते रोटी रहते बनाओ। हैं और काम को सफलता के मुकाम तक पहुंचा भी देते हैं। ये बहुत रेयर लोगों में होगा कि किसी चीज की बिना प्लानिंग किए काम को शुरू कर दें और उसमें अगर अड़चने आ रही हैं जल्दी या जल्दी बनाओ। परेशानियां आ रही हैं तो उसका समाधान ढूंढते हुए अपने मंजिल पर पहुंच जाएं। ये बहुत कम लोगों के अंदर होता है। बहुत कौन कौन खाएगा लोगों रोटी? के अंदर होता है, लेकिन ये होता और खास करके कुंभ राशि के जातकों में तो होता है। कुंभ राशि के जातकों को नींद की सबसे ज्यादा जरूरत होती है। बाबू कितना ये रोटी खाएगा? खत्म होने से पहले 1 घंटे एक की रोटी। नींद लेते और भैया हैं। कितना रोटी कुंभ खाएगा? राशि वालों को सोने से पहले और पापा? गुनगुना पानी पीना चाहिए। नींद में किसी प्रकार की खलल नहीं बनेगी। धन्यवाद। और आइए बात कर लेते हैं मीन राशि वालों की कि इनकी 4 नींद कैसी होती है, उनकी नींद 4 के फ्यूचर पर क्या होता है। तो जल्दी जल्दी बनाओ। जल्दी बनाओ। जल्दी जल्दी आटा बनाओ। मीन राशि के जातक प्रायः मनमौजी होते हैं और दिन में सपने देखते हैं। ओके। सपने देखने से मीन राशि के सकारात्मक ऊर्जा और बनी रहती है। इसलिए ऐसे लोगों का बाल स्वस्थ रहे, ऐसे लोगों के हेयर स्टाइल ठीक रहे, बाल न झड़े ज्यादा, न गिरे ज्यादा, ऐसे में नींद आपके लिए बहुत आवश्यक है। क्योंकि नींद पूरी करके मीन राशि के जातक अपनी खोई हुई ऊर्जा को